दोस्तों, अगर आपके घर में किसी को सर्दी खांसी हो गई हो, काफ़ी दिनों से सर्दी परेशान कर रही हो, तो एक टेबलेट आती है हेट्रिक 3 नाम से और एक टेबलेट आती है ये जीफी 200 नाम से। इन दोनों का यूज़ करके आप सर्दी खांसी से निजात पा सकते हैं। हेट्रिक 3 जो टेबलेट है इसको दिन में 3 बार लेना है आपको और जीफी 200 को सुबह शाम लेना है। 2 दिन तक आप इसका डोज लीजिए, आपकी सर्दी खांसी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी और अगर बुखार की संभावना है तो वो भी दूर हो जाएगी।